लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी, कुछ नहीं होगा, आराम से। ओके। एक लंबा सांस लेंगे, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, वेरी साइड में। हड्डी की आवाज आती है तो उससे घबराना नहीं है। दोनों हाथ पीछे रखेंगे, थोड़ा सा आगे, बस दोनों हाथ पीछे रखेंगे, हाथ का एकदम दूर छोड़ना, कुछ भी नहीं होगा, पता भी नहीं चलेगा, बस एकदम दूर छोड़िएगा। पूरा लॉस ऑफ लंबर लोडोसिस का प्रॉब्लम है आपको, यहाँ से ये आई और ये पूरा नीचे जा रहा है, स्ट्रेटिंग हो रही है आपको लंबर। एक लूज छोड़ेंगे गर्दन, नहीं कर दो, मैं फोड़ देगा। कुछ नहीं होगा, आराम से लूज करेंगे, लूज करेंगे, लूज छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, एकदम इजी करेंगे, लूज करो, नीचे रख दो इसे, आपने कुछ नहीं करना, लूज कर दो एकदम, वेरी गुड। एक लंबा सा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी, बस हो गया। ऐसे ही लूज छोड़ेंगे, वेरी गुड। एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, इजी करो, टाइट कर रहे हो आप, इजी करो, वेरी गुड। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड। सीधे होके लेटेंगे, कुछ पता चला, डर की हड्डी फटक गई सारी जी, इजी करेंगे, थोड़ा सा ऊपर आएंगे, हल्का सा ऊपर आएंगे, लूज छोड़ेंगे, लूज छोड़ेंगे, इजी, कुछ नहीं होगा, आराम से। ओके। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड, शाबाश, लूज, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, वेरी गुड, ओके। उल्टा होकर लेटेंगे फिर से, दोनों हाथ पीछे रखेंगे, थोड़ा सा आगे आएंगे, हल्का सा, बस इजी। कंधों में दर्द तो नहीं आता है? इस वाले में कभी कभी ऐसा लगा जैसे नस पे नस चढ़ रही है, ठीक है, मतलब नस में प्रॉब्लम है शायद। ठीक, लूज करेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड, इजी, इजी, इजी करेंगे, ढीला छोड़ेंगे इसको, बॉडी एकदम लूज करेंगे, मेरी तरफ करोड़ पर आएंगे, हाँ साइड में करोड़ पाएंगे, थोड़ा सा लेंगे हल्का सा, वेरी गुड। बॉडी एकदम लूज छोड़ना है, ठीक है, याद पीछे रखेंगे, कुछ नहीं, तो बस बॉडी एकदम लूज छोड़ेंगे, कुछ भी नहीं होगा, ये छोड़ दीजिएगा, वेरी गुड। एक लंबा सांस लेंगे, नहीं गिरोगे, एक लंबा सांस लो, छोड़ेंगे, वेरी गुड। साइड में इस साइड के ऊपर पाएंगे, थोड़ा सा लगाएंगे, आगे जाओ, हल्का सा लगाइए, वेरी गुड, लूज, दिखाओ, गिरोगे नहीं, बेफिक्र रहिए, डरो मत, इजी। सर नीचे रखेंगे, ऐसे एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, वेरी गुड, सीधे लेटेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी, घुटनों में दर्द तो नहीं आता आपको? नस पे नस चढ़ती है घुटनों में, तो वो पिंडलियों में, घुटने में तो दर्द नहीं है ना, घुटनों में कोई दर्द, बस पिंडलियों में नस पे नस चढ़ती हुई महसूस होती है। और पंजे में। ओके, इस वाले कंधे में दर्द है आपकी, इस वाले कंधे में? ओके, तो थोड़ा सा कोने में आ जाएंगे, और थोड़ा सा कोने में आएंगे, ठीक है। ये वाला हाथ आपको इस तरीके से रखना है, ओके, थोड़ा सा और पास लाएंगे, लूज छोड़ना है, हल्का सा करवट पाएंगे, ओके, लूज, सीधे लड़ दो, मेरा आपको सीधे लड़ लेंगे एकदम,
एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी साइड में बैठिए। बैठ जाओ। हाँ, करोड़ से बैठेंगे सब बैठ, वेरी थोड़ा सा लगाएंगे, लूज छोड़ेंगे, लूज, वेरी गुड। ऐसे थोड़ा सा नीचे रखेंगे आप यहाँ पे। ढीला करो, कमर ढीली करो पहले। हाँ, ऐसे पीछे आते रहेंगे, पैर आगे रखो, पहले लूज छोड़ो, लूज छोड़ो। हाँ, एक लंबा सांस लो, छोड़ो, वेरी गुड। थोड़ा चल के देखेंगे कैसा लग रहा है, बॉडी कैसी लग रही है इसको? कुछ ठीक लग रहा है। अच्छा सा लग रहा है। हाथ को चला के देखेंगे, पैर को चला के देखेंगे, कमर को थोड़ा चला के देखेंगे कैसा लग रहा है। पहले जो लुम्बर के अंदर स्ट्रेटनिंग थी वो कैसी लग रही है? हल्की लग रही है? तुम्हारी की बताएंगे कैसा लग रहा है आपको? पहले से बेटर है, कुछ अच्छा सा लग रहा है। अच्छा, बॉडी जैसे मतलब थोड़ा हार्ड सी लग रही थी, तो अब इजी लग रही है आपको बॉडी? थोड़ी नॉर्मल। वेरी